ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯ ನಮಃ ವಿಶ್ವಗುರು ಲಿಂಗಾಯತ ಧರ್ಮಸ್ಥಾಪಕರು ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನು ವಿಶ್ವಜ್ಯೋತಿ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿರವರನ್ನು ಸಕಲ ಶಿವ ಶರಣರನ್ನ ಯನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಸವಭೂಮಿ ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದಿಂದ ಇಡೀ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಮುಂಜಾನೆಯ ಶರಣ ಒಂದು ಸಿದ್ಧರಾಮೇಶ್ವರ್ ಮಹಾಶಿವಯೋಗಿ ಸಿದ್ದರಾಮೇಶ್ವರವರ ಒಂದು ವಚನ ಗುರು ಬಸವಣ್ಣನೇ ತಾಯಿ ಬಸವಣ್ಣನೇ ತಂದೆ ಬಸವಣ್ಣನೇ ಪರಮ ಬಂಧು ಯಮಗೆ ವಸುಧೀಶ ಕಪಿಲ ಸಿದ್ಧ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನ ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರಿಟ್ಟ ಗುರು ಬಸವಣ್ಣನಯ್ಯ ಬಹಳ ಜನ ಈ ಶಬ್ದವನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರಿಟ್ಟ ಗುರು ಬಸವಣ್ಣನಯ್ಯ ಅಂದರೆ ಈ ವಚನದ ಭಾವಾರ್ಥೆಯ ಈ ಲಿಂಗವನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ನಿಮ್ಮ ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿಯೇ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ಇದ್ದಾನೆ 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 ಈ ಗಟ್ಟಿತನವನ್ನು ತಿಳಿಸಿದವರು ವಿಶ್ವಗುರು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರು ಎಂದು ಹೇಳಿ ಸೊನ್ನಲಾಪುರದ ಸಿದ್ಧರಾಮೇಶ್ವರವರೇ ನಮಗೆ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ವಚನದಲ್ಲಿ ಇದರ ಮುಂದೆ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಬೇಕು ನಾವು ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರಿಟ್ಟ ಗುರು ಬಸವಣ್ಣ ಆದ್ದರಿಂದ ಸೊನ್ನಲಾಪುರಕ್ಕೆ ಸಿದ್ದರಾಮೇಶ್ವರ್ಜಿ ಹುಣಯ್ ಬಹುತ್ ಮಹಾನ್ ದಾಸೋಹಿ ಆಮಿದೆ ಲೋಹಕಿ जरूरते काम करती थी उन्होंने सोलापुर में जैसे कि पीने का पानी का का है और जानवरों का पीने का पानी का जो तालाब ऐसे मंदिर गंदिर बनाते थे उन्होंने उनको ये शरीर ही मंदिर है इसकी आत्मा साक्षी से ज़िंदगी जीने का मतलब वो मालूम नहीं था भगवान कहाँ है इसीलिए तो उन्होंने वहाँ पर मंदिरा बनाना तालाबा बनाना बौलिया बसव कल्याण के अंदर बसवनाथ जी का अनुभव मंडप में आया उनको अल्लम प्रभु जी लेके आया आने के बाद में यहाँ पर असली असली भगवान कहाँ हैं हम मजबूती से कहाँ पकड़ना चाहिए एक ही भगवान ओ एक ही भगवान दुनिया के अंदर कैसा रूप में है ऐसा पूरे विचार को समझ देकर अनुभव मंडप के अंदर बसवर्णा जी के हाथ से इष्टलिंग लेने के बाद में उन्होंने ऐसा लिखा है कि बसवर्णा ही मेरा सब सर्वस्व है मेरा बाप के समान माँ के समान बंधु के समान बड़े ऐसा लिखा है ना अब क्या प्रूफ होना बताओ और उन्होंने सोनलापुर के और एक क्वेश्चन लिखा है ऐसे वचन बहुत लिखे हैं बसवण्णा जी के बारे में यम वचन पारायण के पुराना समा यम्मा वचन दूरे अध्ययन के शतरुद्रियाग समार यम्मा वचन साशिर पारायण के ಗಾಯತ್ರಿ ಲಕ್ಷ ಜಪ ಸಮಬಾರದಯ್ಯ ಎಮ್ಮ ವಚನದ ಈ ಇಂತಹ ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ಹೇಳುತ್ತಾ ಹೇಳುತ್ತಾ ಎಮ್ಮ ವಚನದ ನೂರೆಂಟು ಅಧ್ಯಯನಕ್ಕೆ ಗಾಯತ್ರಿ ಲಕ್ಷ ಜಪ ಸಮಬಾರದಯ್ಯ ಕಪಿಲ ಸಿದ್ಧ ಮಲ್ಲಿಕಾರ್ಜುನ ये नाम अंकित होता है लेकिन शरणों का नाम अंकित कुछ भी रहने दो वो आत्मा परमात्मा को बोलकर लिखा हुआ होता है तो स्वनलापुर का सिद्धरामेश्वर जी शरण जी क्या कहते हैं एक ही वचन के बराबर ये गायत्री मंत्र हो व्यास का पुराण हो ये कुछ भी काम को नहीं आता क्योंकि वचन इंसान की तरक्की के लिए है इंसान के अंतर आत्मा का साक्षी जीने का है वचन सारे जीव राशि को अपना लेने का होता है क्योंकि सबको बनाए सला एक ही मालिक होता है ऐसा विचार मिलते हैं सुनलापुर के सिद्धारामेश्वर शिवगी शरण के वचन उन्होंने कट्टर लिंगायत थे अब हम सोचना चाहिए आज के नाइन्टी सेवन परसेंटेज लिंगायत लोग देश के अंदर है इनको घुमराह किया गया है कुछ विदेशी मनुवादियों ने उन लोगों से छुटकारा पाने के लिए आप सबको मैं विनती करता हूँ गली से लेकर दिल्ली तक तेविस भाषा में इस वचन का किताब मिलता है पढ़िए पढ़ने के बाद में शरणों के जो बातें लिखा है वचन उसके आधार के ऊपर चलते जाइए और आपका पूरा घर एक महा स्वर्गालय बनेगा और तुम्हारा गली तरक्की हो जाएगा तुम्हारे गांव तरक्की हो जाएगा तालुका जिले राज्य देश पूरे तरक्की हो जाएगा और जो ये अब झूठा प्रचार किया गया मनोवादियों ने उनका भांडा फूट जाएगा उन्होंने कितना हम लोगों को झूठा विचार दिमाग में डाले ना वो पूरा पोल खोले गया है अपनी शरणों के वचनों में 2500 वचन इस किताब में है सबसे ज्यादा शरणों का वचन पढ़ी है हर घर के काष्टजम ये जात पात वो भेदभाव ये पूरे ल, जो मनुवादियों ने हम लोगों को लगाया ना झगड़ा दूसरों को भेदभाव करने का इंसान इंसान से तोड़ने का हाँ प्रेम से रहने का तोड़ने का काम किया ना अब हम जोड़ने का काम करेंगे पूरे भारतवासियों को मैं विनती करता हूँ महात्मा स्थापित अनुभव मंडप के शरणों के वचन सभी लोग पढ़िए यूट्यूब में भी मिलेगा फेसबुक भी में मिलेगा पढ़िए और उनकी बात को पकड़कर चलने का कोशिश कीजिए और बिल्कुल अंतर का आत्मा परमात्मा का ये दर्शन यहीं पर कर ले सकते हैं कोई पानी में डुबकी मारने का जरूरत नहीं है कोई अनकंधाचार अंधा भक्त उन लोगों का पीछे पड़ने का जरूरत नहीं है बिल्कुल फालतू पैसा खर्चा करके फिरने का जरूरत नहीं है प्रकृति देखने को जाओ लेकिन भगवान को बारे में इस किताब में सब कुछ मिलता है बड़ी यह बोलकर मैं बसवा कल्याण की जमीन से विनती करते हुए लास्ट में पूरा मेरा भारत के रहने वाले 145 करोड़ जनता को या ये 150 करोड़ है ना सबको बसवा कल्याण की जमीन से सर झुका कर मैं करता हूँ